जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी कानपुर डिफेंस फिजिकल एकेडमी में। आज हम आपको जंगल ट्रेनिंग दिखाने जा रहे हैं। हम अपने बच्चों को एक ऐसी जगह लेके आए हैं कि जहां पर घने पेड़ होते हैं। जैसे जब आप आर्मी में हो जाते हैं तो जब आपको जंगल ट्रेनिंग कराई जाती है, आप देख रहे होंगे पूरा एटमॉस्फेयर मैं दिखाता हूँ कि किस तरह से यहाँ का एटमॉस्फेयर है। पूरा घुमाना बेटा, पूरा आप देखिए, ये पूरा चारों तरफ आपको जंगल ही नजर आएगा। उसके बीच में हम अपने बच्चों को लेके आए हैं। आइए हम आपको दिखाते हैं कि जंगल ट्रेनिंग में जब हमारे बच्चे होते हैं तो किस तरह से ट्रेनिंग कराई जाती है। उसी तरीके से आज हम इनको एक्सरसाइज कराएंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लास्ट तक देखिएगा और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद।